अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। चैंपियन ट्रॉफी 2025 पाक भारत टाकरे से पहले एक बहुत बड़ी न्यूज़ मैं आपको देने जा रहा हूं। आप मेरे चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है। पाक भारत टाकरे से पहले पहले रेन की एंट्री होगी, बारिश की एंट्री होगी, क्योंकि अभी अभी मुझे न्यूज़ मिली है कि दुबई के नेशनल स्टेडियम में बारिश होगी। पीर के दिन, एतवार की शाम को है और पीर के दिन फर्स्ट टाइम बारिश है। तो पाकिस्तान और भारत का मैच मनसूख हो सकता है या कि बारिश की वजह से तखीर हो सकती है। तो नाजरीन, मुझे अभी अभी न्यूज़ मिली है, मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ। पाक भारत टाकरे में बारिश की एंट्री होगी। हो सकता है पाकिस्तान का मैच मुकम्मल हो जाए और अभी कुछ कहा नहीं जा रहा। महकमा मौसमियात ने अलर्ट कर दिया है कि दुबई में बारिश के चांसेस बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन बारिश हो सकती है। तो पाक भारत टाकरा जो कि पाकिस्तान के लिए बहुत अहम मैच है, अगर ये मैच बारिश की वजह से मनसूख होता है तो पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किलात पैदा हो जाएंगी, क्योंकि पाकिस्तान को न्यूजीलैंड के हाथों बुरी तरह से शिकस्त हुई है। अब पाकिस्तान को ये मैच जीतना लाजमी था। ये इस मैच में पाकिस्तान को शिकस्त होती तो पाकिस्तान तकरीबन चैंपियन ट्रॉफी से बाहर हो जाएगा, क्योंकि न्यूजीलैंड ने मैच जीत लिया है, भारत ने मैच जीत लिया है, पाकिस्तान नहीं जीता। तो बारिश आती है तो भी पाकिस्तान को नुकसान होगा। तो आप सब ने दुआ करनी है कि कल मैच हो और पाकिस्तान भारत को शिकस्त दे, क्योंकि पाकिस्तान की ये होम चैंपियन ट्रॉफी है। पहली दफ़ा पाकिस्तान में आईसीसी का इवेंट हो रहा है, जो कि 30 साल के बाद हो रहा है। तो नाजरीन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह निगहबान।